छोटे शहर अलवर से आता हूँ यार, और कोई जैसे भाइयों ने बताया ना कि कोई बैक बेंचर था कोई फ्रंट बेंचर, मैं बीच में बैठा हुआ था भीड़ में ऐसे ही क्लास में, ठीक है, आगे तीन चार लड़के बैठती थी तो उनसे होमवर्क के लिए नोट्स मांग लेते थे, पीछे लौंडे बकचोदी कर रहे होते थे, उनके साथ हंसी मजाक उड़ाती थी। और ऐसे ये जो दोस्त फंसवा देते ना भाई, ऐसे वालों में फंसवाया, मुझे नहीं अंदाजा था जीवन में फ्रेंड जोन फ्रेंड जोन क्या होता है। मैं आराम से भाई अपने साइंस पढ़ रहा था, फुटबॉल खेल रहा था। अब यार छोटे शहर में क्या दिक्कत क्या हो जाती है, ट्रेन तो पहुंचते नहीं, ऊपर से टीयर थ्री सिटी राजस्थान से बच्चों की शादी होती है हमारे यहाँ, और मजाक नहीं कर रहा, मैंने होती देखी है, मेरे घर में भी हुई है अभी पिछले साल ही। तो उसके बाद यार अब हमने लगा कि ये दो चार गालिब के शेर पढ़ोगे, मीर पढ़ोगे, फैज की कुछ बातें बोलोगे, लड़के इंप्रेस हो जाएंगी। कुछ नहीं हुआ तो शाहरुख भाई ने सिखाया हाथ खोल दो भाई, चिल्लाने मिलती है बस, कोई नहीं पढ़ रही है। लेकिन यार उसमें एक चीज का एहसास हो गया, जब छोटे शहर से आते हो तो बहुत मासूम बातें रहती है आपके अंदर, मोहब्बत ना बहुत मासूम तरीके से करती, क्योंकि आपने वही छज्जे की मोहब्बत देखी, आपने वो किताबों से पढ़ी है। तो उस वक्त एक शेर लिखा था कि तेरे सजदे में सर झुकाऊं, तेरे सजदे में सर झुकाऊं और इबादत बना लूं, कि तेरे सजदे में सर झुकाऊं और इबादत बना लूं, तेरे बारे कुछ लिखूं और एक आयत बना लूं, कि तेरे सजदे में सर झुकाऊं और इबादत बना लूं, तेरे बारे कुछ लिखूं और एक आयत बना लूं, कहीं सुनाई दे अगर अजान मुझको, कहीं से सुनाई दे अगर अजान मुझको, तो तेरा नाम गुनगुना लूं, जिसकी सोहबत में बिगड़ जाऊं तुझे वो आदत बना लूं। फिर ये भ्रम टूट गया मेरा, मैं गुड़गांव आ गया, फिर मुझे आते शराब मिल गए। तो तब और क्या नाम निश्चय, तो एक कॉलेज में एक मित्र हुआ करती थी, तो चाय पीने की बहुत गंदी आदत, मैं कहता हूँ लत लगी हुई थी, तो कहती तेरा नाम निश्चाय अच्छा लगता है। तो फिर मैं गुड़गांव आया, शराब मिल गई, दोस्त कहते ये क्या भाई निश्चाय में निश्चराब तो अच्छा नहीं लग रहा, तो ये क्या चल क्या रहा है। मैंने कह रहे देखो चाय ना माँ की तरह है, तुम सुबह उठते हो तुम्हें चाहिए, दिन खराब है चाहिए, तबीयत खराब है चाहिए, बॉस ने डांट दिया टारगेट पूरे नहीं हो रहे, गर्लफ्रेंड नाराज है, दोस्त से झगड़ा हुआ है, लैंडलॉर्ड रेंट मांगने आ गया, आपको चाय चाहिए। शराब ना जवानी को माशूक है, जो चली तो गई है पर पीछा नहीं छूट रहा है। तो उस वक्त एक शेर लिखा था कि साकी पैमाने बड़े लिया, साकी पैमाने बड़े लिया, इस रात की प्यास ज्यादा उम्र कम लगती है, कि साकी पैमाने बड़े लिया, इस रात की प्यास ज्यादा उम्र कम लगती है, उसकी आंखों के कुलजूम से पिया हूं, कुलजूम यानी समुंदर, कि साकी पैमाने बड़े लिया, इस रात की प्यास ज्यादा उम्र कम लगती है, उसकी आंखों के कुलजूम से पिया हूं, मैं खाने भर की शराब जरा कम लगती है। दोस्तों ने कहा देखो शराब से जिंदगी नहीं कटेगी, लिवर खराब हो जाएगा, तो तुम टिंडर चढ़ा दो, वो ही बचा सकता है तुम्हें। तो फिर टिंडर बंबल हिंज हैपन टेंडन सब सब कर दिया। तो फिर उस वक्त एक चीज सीखी थी कि और उस पे एक शेर लगा था कि ये आवारगी जिस्म फरोशी पागलपन, ये आवारगी जिस्म फरोशी पागलपन, क्यों बेहुदा ये हरकत करते हो, यह क्या मर्ज है इसकी दवा क्यों नहीं करते हो, ये आवारगी जिस्म फरोशी पागलपन, क्यों बेहुदा ये हरकत करते हो, यह क्या मर्ज है इसकी दवा क्यों नहीं करते हो, हर रात बिस्तर तो बदलते फिरते हो, हर रात बिस्तर तो बदलते फिरते हो, फिर नींद से वफा क्यों नहीं करते हो। तो अगर इसके साथ एक छोटी सी नज़्म सुनाऊंगा, उसमें आखिर में एक जो काफी आता है वो बताऊंगा, बस सांस देना, अच्छी लगे साथ साथ बोल देना, ठीक है, साथ बनाए रखना। तो एक ही शहर भर में तन्हाई छाई है, शहर भर में तन्हाई छाई है, तेरे जाते ही तेरी याद आई है। तो आई है बड़ो सबको एक साथ रहना है, बाकी मैं संभाल लूंगा, ठीक है, कि शहर भर में तन्हाई छाई है, तेरे जाते ही तेरी याद आई है, अंधेरा पसरा है हर तरफ कि चांद दिखता नहीं, अंधेरा पसरा है हर तरफ कि चांद दिखता नहीं, ये किसने जलाया है दिया, शायद दिवाली आई। अधूरी लिखी नज्मों में नई रुबाई आई है, अधूरी लिखी नज्मों में नई रुबाई आई है,
लगता है रात ख्वाब में तेरी तस्वीर आई है, ये मेरा दिल निकाल कर रखा है किसी ने कागज पर, ये मेरा दिल निकाल कर रखा है किसी ने कागज पर, या स्याही में उतर कर तेरी रुसवाई आई है। आज ही चेहरे से आज जितने लड़के बैठे ना उनके लिए की बुझी बुझिए से चेहरे, ये बुझे बुझे से चेहरे चमक रहे हैं शाम से, ये बुझे बुझे से चेहरे चमक रहे हैं शाम से, लगता है घर में आज फिर शराब आई है। तेरे जाते ही तेरी याद आई है। एक छोटी सी नज़्म हो रहा है कि अरे बहुत मासूम सी बातें लिख देता हूँ मुझे ऐसा लगता है और कुछ नहीं, अरे दोस्तों ने फंसवाया है उनकी मोहब्बत थी, मैं तो बस एक फ्रेंड जोन सिचुएशनशिप इनमें रह गया। तो फिर अरे यार मैं बता रहा हूँ, मेरे पूरे ग्रुप में सबसे छोटा हूँ हाइट में भी उम्र में भी, मुझे एक साल पहले पता लग गया था। मैं मेरे दोस्तों के लिए बता रहा हूँ ये भी है मार्केट में, इससे बच के रहना। तो उस पे है कि मोहब्बत के हर बयान को सच माना है, मोहब्बत के हर बयान को सच माना है, मैंने तेरे मकान को हज माना है। मोहब्बत के हर बयान को सच माना है, मैंने तेरे मकान को हज माना है, गुमशुदा एक रास्ते का पता ढूंढता रहा हूँ उम्र भर, गुमशुदा एक रास्ते का पता ढूंढता रहा हूँ उम्र भर, तुझसे मिला तो मैंने अभी घर जाना है। इश्कबाजी जिस्म फरोशी जैसे इल्जाम है मुझ पर, इश्कबाजी जिस्म फरोशी जैसे इल्जाम है मुझ पर, जमाने ने मुझे जरा बुरा जाना है, तुझसे मिला नजरें झुकाई दुआ भी पढ़ी, तुझसे मिला तो नजरें झुकाई दुआ भी पढ़ी, काफिर दिल ने हाल ही किसी को रब माना है। तेरे संग एक घर का ख्वाब देखा है कि तेरे संग एक घर का ख्वाब देखा है, झूठ है ये बात कि तेरे संग एक घर का ख्वाब देखा है, झूठ है ये बात, खाऊं कसम तो मुझे अभी मर जाना है। कि तेरे संग एक घर का ख्वाब देखा है, झूठ है ये बात, खाऊं कसम तो मुझे अभी मर जाना है, कोई शिकवा होता कोई रुसवाई होती तो भी ठीक था, ऐसी बेरुखी से तुझे किधर जाना है। शराब खाने और मैं कशी में डुबा दिया है खुद को, शराब खाने और मैं कशी में डुबा दिया है खुद को, मेरी तिश्नगी को इन सब ने अभी कम जाना है, अनकही बातें सभी पी गई है प्यास मेरी, अनकही बातें सभी पी गई है प्यास मेरी, रगों में दौड़ते लहू को भी अब थम जाना है। और इसका आखिरी शेर है कि मुलाकात की यह रात बालिश्तों पर नापी है, बालिश्ते यानी ये जो हम हाथ से ऐसे नापते हैं, कि मुलाकात की यह रात बालिश्तों पर नापी है, ख्वाबों का मकान मेरा सुबह उजड़ जाना है, अब तुझसे क्या गिला मुझे क्या शिकवा ही है, अब तुझसे क्या गिला मुझे क्या शिकवा ही है, जो नया बसाया है तूने तुझे उस घर जाना है। तो यार एक आखिरी कविता करता हूँ कि ये कविता है प्रॉपर्ली, और मेरा मानना है कि यार कोई भी रिश्ता हो ना, चाहे कॉर्पोरेट पार्टनरशिप हो, दोस्ती हो, रिलेशनशिप हो, कुछ भी हो, उसमें दो लोग होते हैं, दो से ज्यादा होते हैं तो फिर वो थ्रीसम हो जाते हैं, तो जो दो लोग होते हैं ना तो चीजें जब खत्म होती है तो दो नजरिए होते हैं, एक इंसान को लगता है कि सब अच्छा अच्छा है आगे लाइफ में क्या क्या अचीव कर सकते हैं, एक इंसान कहता है कि यार जो पीछे छूट जाएगा ना उसका हिसाब तो कर लो, वो जो नुकसान हो रहे हैं, तो मैं सिर्फ नुकसान की बात करने आया हूँ। तो ये कि लगभग 12 महीने 10 दिन 21 घंटे और 18 मिनट कि लगभग 12 महीने 10 दिन 21 घंटे और 18 मिनट मेरी जिंदगी की खर्च हो गई, पूरे वक्त मैं तेरे चले जाने का नुकसान गिनता रहा, पूरे वक्त मैं तेरे चले जाने का नुकसान गिनता रहा, और किसी नए की बाहों में तेरी शगफ हो गई, शगफ यानी दिलचस्पी, कि पूरे वक्त मैं तेरे चले जाने का नुकसान गिनता रहा, और किसी नए की बाहों में तेरी शगफ हो गई,
मोहब्बत की शामें कटती रही हैं इंतजार में, और रातों को गलती सारी बयां हो, भाई दिख गया मुझे यार, मैं जा रहा हूँ, मोहब्बत की शामें कटती रही इंतजार में और रातों को गलती सारी बयां हो गई, मेरी जिंदगी का इकलौता मुखलिस फायदा समझा था। मुखलिस यानी जिसमें आपको कोई छल कपट नहीं था, बहुत मासूम था, कि मेरी जिंदगी का इकलौता मुखलिस फायदा समझा था, पर तू बड़ा नुकसान हो गई। तो ये नुकसान हो गई, साथ पकड़ के चलना तुमको बस, ठीक है। कि ऋषिकेश के पर्वत, उदयपुर की झीलें, गुड़गांव का घर, बंबई का समंदर, दिल्ली की गलियां, हिमालय से गिरती सारी वो नदियां और बनारस के घाट। ऋषिकेश के पर्वत, उदयपुर की झीलें, गुड़गांव का घर, बंबई का समंदर, दिल्ली की गलियां, हिमालय से गिरती सारी वो नदियां और बनारस के घाट हमें संग देखने को तरसते रहे हैं, बरसते रहे हैं, बरसते रहे हैं, मेरी आंखों से छनकर वो गुजरे जमाने और सारी ही बातें जिनमें झगड़े हमारे गरजते रहे हैं। हमें इकट्ठा देखने को दुनिया भर की घड़ियों से लम्हे खुद को कतरते रहे हैं, जैसे घर लौटने को देर शाम में कितने ही मुसाफिर आखिरी गाड़ी तकते रहे हैं। तेरे चले जाने की जिद में, तेरे चले जाने की जिद में ये सभी ख्वाहिशें फना हो गई, और तुझे मालूम भी नहीं है तो कितना बड़ा नुकसान हो गई। वो कोरे कागज, वो कोरे कागज जिन पर अशार बहुत से लिखे जाने थे, सुर में वो सभी रखे रह गए जो तेरी आंखों में भरे जाने थे, वो नज़में सभी अधूरी पड़ी हैं जो तेरी अदाओं पर पड़ी जानी थी, वो चंपा चमेली मोगरे सब शाम तक सूखते रहे, जो गजरे में गुथकर तेरी जुल्फों में बंधे जाने थे, ये सारी कारीगरी धरी रह गई, कीमत कभी कुछ इनकी अदा न हुई, उस शाम दस्तकारों के घर चूल्हा ठंडा रहा आज न हो। तेरे नाने की मर्जी इन सबका बड़ा नुकसान हो गई, मेरी जिंदगी का इकलौता मुखलिस फायदा समझा था, पर तो बड़ा नुकसान हो गया। अब कैसे कोई हरिहरन की धुन को सुने, अब कैसे कोई हरिहरन की धुन को सुने, जब सुर साधने को तू ही नहीं, अब कैसे कोई दा विंची उठे मोनालिसा रंगे, जब देखा लिफ लैल भी तुझको नहीं, अब कैसे कोई उंगलियां सितार की चिकारी पर फिरे, सितार की चिकारियां चिकारी सबसे पतला धागा होता है जिससे काफी शार्प नोट्स आते हैं, कि अब कैसे कोई उंगलियां सितार की चिकारी पर फिरे, जब छुआ उसने तेरे खम को नहीं, अब कैसे कोई फकीर दुआएं पढ़े, जब बैठी नमाज में तू ही नहीं। हर कलाकारी फनकारी, हर कलाकारी फनकारी से ये कायनात बेजार हो गई, हमारा साथ ना होना हर हुनर पर चढ़ा लगान हो गई, और तुझे जरा एहसास भी नहीं है तो कितना बड़ा नुकसान हो गया, मेरी जिंदगी का इकलौता मुखलिस फायदा समझा था, पर तू बड़ा नुकसान हो गया। थैंक यू गाइस फॉर कमिंग।